नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अनिल वैद। दोस्तों, आपके चलने फिरने में जोड़ों में दर्द होता है, सीढ़ियाँ चढ़ने से जोड़ों कट कट की आवाज़ आती है। अगर आपके घुटनों में सूजन आ जाती है, घुटनों के अंदर ग्रीस कम हो गया है, घुटनों के कार्टिलेज घिस गए हैं और कार्टिलेज घिसने के कारण हड्डियां आपस में रगड़ खाने लगे हैं, बहुत तेज ज़्यादा दर्द रहने लगे और कार्टिलेज घिसने के कारण हड्डियां आपस में रगड़ खा बहुत तेज ज़्यादा दर्द रहने लगे और सर्दियों में यह दर्द आपका और ज़्यादा बन जाता है। यह वीडियो आप पूरा देख ले, क्योंकि आज हम आपको ऐसा उपाय इस वीडियो में बताना चाहते हैं जिससे आपकी हड्डियां कमज़ोर